फैक्ट एडिशन के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है। क्या आप लोगों को ये पता है कि आखिरकार हमें खर्राटे क्यों आते हैं? और क्या आपको ये पता है कि अगर आप कुछ भी काम करते रहते हो और उस काम के वक्त ही आपका जो कपड़ा है वो किसी भी तरह से गंदा हो जाता है या फिर आपके कपड़े पर दाग लग जाते हैं, तो आप उस कपड़े पर एक ऐसी चीज़ है जिसे लगाकर अगर आप कपड़े को धोते हो तो आपका कपड़ा बिल्कुल पहले की तरह चमकने लगता है। तो वो क्या चीज़ है? और वो जो चीज़ है वो आप हमेशा अपनी डेली लाइफ में यूज करते हो और वो प्रायः सभी के घर में पाई जाती है। और क्या आपको ये पता है कि हमारे वर्ल्ड में जितने भी जंतु हैं और जितने भी वस्तुएं हैं तो प्रायः सभी की परछाई तो बनती ही बनती है। लेकिन क्या आप लोगों को ये पता है कि हमारे पूरे वर्ल्ड में एक ऐसी भी चीज़ है जिसकी बिल्कुल भी परछाई नहीं बन सकती? तो वो क्या चीज़ है ये जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बगल का बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन करके ऑन कर लेना। नंबर 16, जो मनुष्यों और बंदरों का डीएनए होता है ना, तो वो आपस में 98% मिलते हैं। मतलब बंदरों और मनुष्यों का डीएनए 98% समान होता है। नंबर 15, आप लोगों ने कभी ना कभी पानी वाला नल तो देखा ही होगा और उसमें से बहुत सारे नल ऐसे भी देखे होंगे जिसमें से एक एक बूंद पानी जो है वो नीचे गिरता रहता है। तो अगर 1 सेकंड में 1 बूंद पानी नीचे गिरता है तो क्या आप लोगों को पता है कि पूरे 1 साल में 11,000 लीटर पानी बर्बाद हो जाता है। मतलब अगर जो नल से पानी गिरते रहता है बूंद बूंद, तो 1 सेकंड में 1 बूंद पानी नीचे गिरता है तो 1 साल में पूरे 11,000 लीटर पानी बर्बाद हो जाते हैं। नंबर 14, अगर आप लोगों का वजन धरती पर 60 किलो है और अगर आप लोग कभी भी बाई चांस चांद पर चले जाते हो तो वहाँ की लो ग्रेविटी के कारण आप लोगों का वजन 60 किलो से घटकर 10 किलो हो जाएगा। मतलब अगर आप धरती पर रहते हो और आपका वजन 60 किलो है और अगर आप लोग चांद पर चले जाते हो तो आपका वजन वहाँ होगा 10 किलो। नंबर 13, जो समुद्री उदबिलाव होते हैं वे हमेशा एक दूसरे का हाथ पकड़कर ही सोते हैं क्योंकि उन्हें हमेशा इस चीज़ का डर रहता है कि कहीं वे पानी के बहाव में बहकर एक दूसरे से बिछड़ ना जाए, एक दूसरे से अलग ना हो जाए। नंबर 12, जब नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने चांद पर अपना पहला कदम रखा था तो उस समय जो चांद की जमीन पर निशान बना था वो अब तक वैसा का वैसा ही है। मतलब नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने चांद के जिस जगह पर अपना पहला कदम रखा था वो आज तक वैसा का वैसा ही है। नंबर 11, जैसे जैसे हम बड़े होते रहते हैं वैसे वैसे जो हमारी होठों की मोटाई होती है वो कम होती रहती है। नंबर 10, आप लोगों ने HP कंपनी का नाम तो सुना ही होगा, जो इलेक्ट्रॉनिक कंपनी है। तो क्या आप लोगों को पता है कि आज जो आप लोग HP बोलते हो ना, HP कंपनी, तो एक्चुअल में जो उसका नाम है उसे एक सिक्के को उछाल कर रखा गया था। मतलब सिंपल सा एक सिक्के को उछाल कर जो उसका नाम है उसे तय किया गया था। तो एक्चुअल में हुआ क्या था, एक H हैवलेट और P पैकर्ड नाम का व्यक्ति था, तो इन दोनों के नाम से ही इसे लिया गया था HP। तो हुआ क्या था ये सुनो, H हैवलेट नाम का जो व्यक्ति है उसके नाम के आगे आता है H और जो P पैकर्ड नाम का व्यक्ति है तो उसके नाम के आगे आता है P। तो अगर हम हैवलेट के आगे का लेते हैं H और पैकर्ड के आगे का लेते हैं P तब होता है HP। लेकिन हम लोग पैकर्ड के आगे का लेते हैं P और हैवलेट के आगे का लेते हैं H, तब इसका नाम होता है PH। तो मतलब जो सिक्का था उसे इसलिए उछाला गया था कि इसका जो नाम है उसे HP रखा जाए या फिर PH रखा जाए। तो जब सिक्का को उछालते हैं तो HP के पक्ष में आता है, तब इस कंपनी का नाम रख दिया जाता है HP। नंबर 9, जब भी आप भोजन को खाते हो और उसको चबाते हो तो उस वक्त उस भोजन के साथ लार मिल जाता है। तो लार के मिलने से ही आपको उस भोजन का स्वाद मिल पाता है। लेकिन क्या आप लोगों को पता है कि आप बिना लार के भोजन का स्वाद नहीं ले सकते? मतलब आप जितने भी चीज़ खाते हो तो उन सब में जब लार मिलता है तभी उस चीज़ का आप स्वाद ले पाते हो। मतलब लार के बिना आप कुछ भी चीज़ का स्वाद नहीं चख सकते। नंबर 8, एक झींगा नाम की मछली होती है जिसका जो ब्लड रहता है वो कलरलेस होता है। लेकिन क्या आप लोगों को ये पता है कि जो झींगा मछली का ब्लड रहता है कलरलेस, वो जैसे ही ऑक्सीजन के संपर्क में आती है तो ये नीले कलर का हो जाता है। नंबर 7, आप लोगों ने कभी न कभी रोल्स रॉय कार के बारे में तो सुना ही होगा। लेकिन क्या आप लोगों को ये पता है कि ये जो रोल्स रॉय कार होती है
उसका जो इंजन रहता है वो इतना शांत रहता है कि अगर आप उस कार पर घड़ी पहनकर बैठते हो तो जो घड़ी से टिक टिक की आवाज़ आती है वो भी आपको बिल्कुल स्पष्ट सुनाई देगी। मतलब जो रोल्स रॉयस कार की इंजन होती है वो बहुत ही ज़्यादा शांत होती है। नंबर 6, अगर आप लोग कुछ भी काम करते रहते हो और उस काम करने के दौरान अगर आपका जो कपड़ा रहता है वो बुरी तरह से गंदा हो जाता है या फिर किसी भी तरह की दाग लग जाती है, तो एक ऐसी ट्रिक है जिसे अपनाकर आप उस कपड़े को पूरी तरह से साफ कर सकते हो। तो क्या आप उस ट्रिक के बारे में जानना चाहोगे? तो सुनो। अगर आप किसी भी तरह की काम कर रहे हो और उस वक्त आपके कपड़े पर दाग लग जाती है तो आपको करना क्या है, आपके घर में टूथपेस्ट तो होगा ही होगा, तो आपको उसे थोड़ा सा हाथ में ले लेना है और आपके कपड़े पर जिस जगह पर दाग लगे रहेगा उस जगह पर आपको उसे लगाकर पूरी तरह से घिस देना है। उसके बाद आपको उस कपड़े को पूरी तरह से सुखा देना है। टूथपेस्ट के सूखने के बाद आपको उस कपड़े को अच्छी तरह से धो लेना है और उस कपड़े को धोने के बाद आपको अच्छी तरह से उसे धूप में सुखा देना है। और उस पूरे कपड़े को सूखने के बाद आप जैसे ही उस कपड़े को देखेंगे तो जो आपका कपड़ा रहेगा वो पहले की तरह ही चमकने लगेगा। नंबर 5, बिल्कुल टाइटैनिक जैसा एक फिर से जहाज़ जो है वो 2022 में लॉन्च होने वाला है और वो जो टाइटैनिक जहाज़ रहेगा वो पहले जो टाइटैनिक जहाज़ जिस मार्ग पर चलती थी उसी मार्ग पर वो भी चलेगी। नंबर 4, आप लोग अक्सर सभी घर में देखते होंगे तो आप लोगों को वहाँ पास महिलाएं ही खाना बनाते नज़र आती होगी। और अगर आप लोगों से मैं पूछूं कि खाना पुरुष अच्छा बनाता है या फिर महिला, तो आप सभी लोग प्रायः यही बोलोगे कि जो महिलाएं होती है वो ज़्यादा अच्छा खाना बनाती है। लेकिन क्या आप लोगों को ये पता है कि जो पुरुष होते हैं वो महिलाओं की तुलना में ज़्यादा अच्छा खाना बनाते हैं? ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जितने भी बड़े बड़े रेस्टोरेंट रहते हैं वहाँ ज़्यादातर पुरुष ही कुक होते हैं। नंबर 3, क्या आप लोगों ने कभी ये सोचा कि आखिरकार जब भी हम सोते रहते हैं और उस समय अचानक से हमें खर्राटे क्यों आते हैं? हालांकि जो खर्राटे हैं वो सभी को नहीं आते लेकिन बहुत लोगों को अक्सर आते हैं। तो क्या आप लोगों को पता है कि इसके पीछे का आखिरकार जो रीज़न है वो क्या है? आखिरकार हमें खर्राटे आते क्यों हैं? तो सुनो। जब भी हम सोते रहते हैं और सोने के दौरान सांस लेते रहते हैं तो हमारे सांस के रास्ते में कुछ अवरोध और कुछ रुकावट आने लगती है। इस कारण हमारे जो शरीर है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है और ऑक्सीजन की जो मात्रा रहती है वो कम होने लगती है। और जैसा कि आप लोगों को भी पता है कि हमें सोते समय अधिक से अधिक ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। इसी ऑक्सीजन की पूर्ति के लिए हम सोते समय ऑक्सीजन लेने की कोशिश करते रहते हैं, लेकिन रास्ते में अवरोध होने के कारण, रास्ते में रुकावट आने के कारण सांस लेने में परेशानी होने लगती है और इसी कारण जो है हमें खर्राटे आने लगते हैं। मतलब आप लोग इसे एकदम सिंपल भाषा में समझना चाहते हो तो सुनो। जिस समय हम लोग सोते रहते हैं और सोते समय ऑक्सीजन गैस अंदर ग्रहण करते रहते हैं तो उस समय हमारे जो सांस की नली है उसमें कुछ अवरोध और कुछ रुकावट आने लगती है, जिसके कारण जो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है। लेकिन हमें सोते समय अधिक से अधिक ऑक्सीजन गैस की ज़रूरत रहती है। तो इसी ऑक्सीजन गैस की पूर्ति करने के लिए हम अधिक से अधिक ऑक्सीजन गैस लेने की कोशिश करते रहते हैं, लेकिन जो सांस की नली होती है उसमें कुछ अवरोध और कुछ रुकावट आने के कारण हमें परेशानी होने लगती है और यही हमारे खर्राटे का कारण बनती है। और ये जो खर्राटे आने वाली बीमारी है उसे ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के नाम से जाना जाता है और ये जो बीमारी है वो अधिकतर मोटापा होने के कारण या फिर नाक और मुंह में सूजन होने के कारण ही होती है। गाइस, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने अभी तक इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ एक लाइक जरूर करना। और अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल मास्टरमाइंड्स पंकज को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके जो बगल में बेल आइकन उसे ऑल नोटिफिकेशन करके ऑन कर लेना, क्योंकि मैं हमेशा इसी तरह की बहुत ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियोस डालता रहता हूं जिसे आप बहुत ही आसानी से देख सकते हो। और अगर आप लोगों ने पहले से ही सब्सक्राइब करके रखा है तो थैंक यू सो मच। नंबर 2, जो पोलर बियर होते हैं वो अधिकतर लेफ्ट हैंडेड होते हैं। मतलब जितने भी पोलर बियर रहते हैं वो अधिकतर लेफ्ट हैंड से ही शिकार करते हैं। नंबर 1, क्या आप लोगों को पता है कि इस वर्ल्ड में जितने भी वस्तुएं हैं तो प्रायः सभी की परछाई तो बनती ही बनती है, लेकिन क्या आप लोगों को ये पता है कि आग जो होता है ना, आग, उसकी कभी भी परछाई नहीं बनती। अब मैंने तो आप लोगों को बहुत सारे फैक्ट्स बता दिए, अब ये रहा आप लोगों से मेरा एक सिंपल सा क्वेश्चन। देखते हैं हमारे इस वीडियोस को कितने इंटेलिजेंट पर्सन देखते हैं और कितने इंटेलिजेंट पर्सन इस क्वेश्चन का सही आंसर दे पाते हैं। तो आप लोगों से जो मेरा क्वेश्चन है वो यह है कि रात के 3 बजने वाले होते हैं
तभी रमेश के माता पिता उसके गेट के बाहर आकर खड़े हो जाते हैं और घंटी बजाते हैं। जैसे ही रमेश बाहर जाकर देखता है, जैसे ही रमेश गेट खोलता है तो वो बाहर में अपने माता पिता को खड़े हुए पाता है। तो वो अपने माता पिता को सबसे पहले अपने घर के अंदर बुला लेता है। उसके बाद पूछता है कि आप लोग इतना रात को कैसे? तो उसके माता पिता बोलते हैं कि हम लोगों ने कल रात से कुछ नहीं खाया है और हमें बहुत ही जोरों की भूख लगी है। तो रमेश किचन में जाकर कुछ खाने का ढूंढने लगता है, लेकिन रमेश फ्रिज के पास जाकर उस फ्रिज में देखता है कि उस फ्रिज पर बड़ा पाव और कुछ बिस्किट के पैकेट्स और दूध रखे हुए हैं। तो बताओ जो रमेश है वो सबसे पहले क्या खोलेगा? देखते हैं हमारे वीडियोस को कितने इंटेलिजेंट पर्सन देखते हैं। तो इसका आंसर आप मुझे नीचे कमेंट्स करके ज़रूर बताना। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होगी इसी तरह की एक बहुत ही कमाल की एपिसोड के साथ। तब तक के लिए ओके बाय।